दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और फ्रेंड आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी म्यूजिक सिस्टम में हमिंग आ रही है तो उसको किस तरीके से ठीक किया जाए। ये आज हमारे पास एक स्पीकर सिस्टम है और इसके अंदर राइट वाले स्पीकर में हमिंग आ रही है। तो आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यही सिखाऊंगा कि इसको किस तरीके से ठीक किया जाए। और फ्रेंड अगर अब आपने अभी तक हमारे चैनल की ऑफिशियल ऐप डाउनलोड नहीं करी है तो आप उसको जल्दी से डाउनलोड कर लें। ऐप डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, लिंक को खोलें और इलेक्ट्रिक पॉइंट की इलेक्ट्रॉनिक्स हिंदी ऐप प्ले स्टोर से जल्दी डाउनलोड करें। फ्रेंड जब भी किसी म्यूजिक सिस्टम में हमिंग की साउंड आएगी तो उसके अंदर दो चीज़ें ख़राब होंगी, या तो उसकी आईसी ख़राब होगी स्पीकर की जिस स्पीकर से हमिंग की साउंड आ रही है, या फिर फिल्टर कैपेसिटर कोई ख़राब होगा। तो ये दो कारण हैं हमिंग आने के। और अब मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। और जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने इसको ओपन करा और इसमें दूसरे नंबर की जो आईसी है वह काली हो चुकी है, जल रखी है। तो हो सकता है ये आईसी ख़राब है। तो अब हम इस आईसी को बाहर निकालेंगे और उसके बाद इसको ऑब्जर्व करेंगे कि क्या वाकई में ये आईसी जल रही है या ये ठीक है आईसी। खराब आईसी की आउटपुट पिन का पता करने के लिए आप मल्टीमीटर की मदद ले सकते हैं। इसके लिए आपको इसको कॉन्टिन्यूटी नापने वाले पॉइंटर पर पॉइंट करना होगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि वह स्पीकर कौन सा है जो हमिंग साउंड दे रहा है। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये आईसी 2030 है और बिल्कुल जल गई है और ख़राब हो चुकी है। तो फ्रेंड अब हम इस आईसी को चेंज करेंगे। इसके लिए मैं एक न्यू 2030 आईसी निकाल लेता हूँ। ये देखिए, ये आईसी मैं अब इसके अंदर लगाऊंगा और उसके बाद फिर हम इसको चलाकर देखेंगे कि क्या हमिंग की साउंड अब भी आ रही है या साउंड चली गई है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स को बहुत अच्छी तरह से सीखना चाहते हैं तो हमारी इलेक्ट्रिक पॉइंट ऑफिशियल की एक इलेक्ट्रॉनिक्स हिंदी ऐप डाउनलोड करें जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, और उसको डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ओके फ्रेंड, धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।